ऋतु, हाँ जी। इतनी बारिश में क्या कर रहे? यार एक बार आप भी तो मौसम को एंजॉय करो, कितनी प्यारी रेन हो रही है और ऐसे गर्मी के मौसम में रेन ऐसे देखने को नहीं मिलेगा। वैसे मुझे कमेंट करके बताना किस किस को ये वेदर पसंद है और ये रेन पसंद है। एक बार आप इधर देख लो, कितना प्यारा लग रहा है। और प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना कि इस टाइम बारिश कहाँ कहाँ पे हो रही है। हमारी तो बहुत बारिश हो रही है।